हेलो स्टूडेंट्स, माई सेल्फ करण सोनग्रा एंड वेलकम बैक टू द चैप्टर नंबर 12, फन विद मैग्नेट्स पार्ट 4। सो इन टुडेज वीडियो वी विल लर्न अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेट्स एंड द टाइप्स ऑफ मैग्नेट्स। सो लेट अस स्टार्ट अवर टुडेज सेशन with properties of magnets. So there are four properties of magnets. First is, each magnet has two poles. One is called north pole and another one is called south pole. So if I take any magnet, that magnet would have two poles. One is called north and another one is called south. So here this is the bar magnet. तो उस bar magnet के पास एक north pole है और एक south pole है. So every magnet has two poles. One is called north pole and another one is called south pole. Then second property is, like poles repel each other while unlike poles attract each other. Say for an example, if I put north pole of one magnet near to the north pole of another magnet, so what will happen? This will repel each other. Similarly, if I put one south pole of one magnet and the south pole of another magnet near each other, so this will also repel each other because these poles are like poles. Similarly, these poles are like poles. But when I put north pole of one magnet near to the south pole of another magnet, so what will happen? These are unlike poles, right? So these will attract each other. And if I put the south pole of one magnet near to the north pole of another magnet, so these are also unlike poles. So similarly, these two cases, or in these two cases, the poles will attract each other. Matlab, unlike poles attract each other while like poles repel each other. So north north or south south will repel each other while north south or south north will attract each other. Then third property is, when we suspend the magnets freely, it points towards the north and south direction. It means jab bhi aap magnet ko freely suspend rahe us tarah se hang karte ho, राइट, तो इट पॉइंट्स टूवर्ड्स द नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. वो कौन सी डायरेक्शन में सस्पेंड करेगा, कौन सी डायरेक्शन को पॉइंट करेगा? नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन को इट विल पॉइंट. देन फोर्थ प्रॉपर्टी इज, मैग्नेट्स हैव एन इनविजिबल एरिया अराउंड दैट एंड दैट एरिया इज कॉल्ड मैग्नेटिक फील्ड एंड दैट मैग्नेटिक फील्ड एग्जर्ट अ पुश और pull force on any magnetic materials that enters in this area. मतलब कि जो भी magnets होंगे उसके आस पास एक invisible area होगा and that invisible area is called magnetic field. और उस magnetic field में अगर कोई magnetic material आता है तो that magnetic field will push or pull that magnetic material. उस magnetic material पे it will either exert a pushing force or pulling force, right? So every magnet has an invisible area which is called magnetic field and that magnetic field will exert a force on magnetic material which enters in its range. So these are the four properties of magnets. First, every magnet has two poles, north pole and south pole. Like poles repel each other and unlike poles attract each other. When you suspend the magnets freely, it points towards north and south direction, and also
मैग्नेट्स हैव एन इनविजिबल एरिया विच इज कॉल्ड मैग्नेटिक फील्ड एंड इट विल एग्जर्ट अ पुलिंग और पुशिंग फोर्स व्हेन एनी मैग्नेटिक मटेरियल एंटर्स इन दिस एरिया. सो दिस आर द फोर प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेट्स. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द टाइप्स ऑफ मैग्नेट्स. सो देर आर थ्री टाइप्स ऑफ मैग्नेट्स, और यू कैन से इन सिंपल वर्ड्स देर आर टू टाइप्स ऑफ मैग्नेट्स. द थर्ड वन इज टाइप ऑफ सेकेंड टाइप ऑफ मैग्नेट. सो देर आर मेनली टू टाइप ऑफ मैग्नेट्स. वन इज कॉल्ड परमानेंट मैग्नेट एंड सेकेंड इज कॉल्ड टेम्पररी मैग्नेट एंड थर्ड वन इज कॉल्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैग्नेट. सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैग्नेट इज अ टेम्पररी टाइप ऑफ मैग्नेट. सो मेनली द टाइप्स ऑफ मैग्नेट्स आर ऑफ टू. वन इज कॉल्ड परमानेंट मैग्नेट्स एंड अनदर वन इज कॉल्ड टेम्पररी मैग्नेट. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द परमानेंट मैग्नेट फर्स्ट. सो परमानेंट मैग्नेट्स आर दोज दैट रिटेन देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज. मतलब कि जो परमानेंट मैग्नेट होते हैं उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी वो परमानेंट होती है, वो रिटेन होती है. इट विल नॉट लूज देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी. सेकेंड, दे डू नॉट नीड टू बी नियर अनदर मैग्नेट्स टू बिहेव इन द मैग्नेटिक मैनर. मतलब कि ये जो परमानेंट मैग्नेट होंगे वो परमानेंट मैग्नेट को मैग्नेटिक मैनर में बिहेव करने के लिए कोई भी दूसरे मैग्नेट के नज़दीक रखना नहीं पड़ेगा. दे विल बिहेव इन देयर मैग्नेटिक मैनर विदाउट पुटिंग नियर टू अनदर मैग्नेट. दूसरे मैग्नेट के नज़दीक रखे बगैर भी वो मैग्नेट के तरह ही बिहेव करेंगे. द मैग्नेटिक और परमानेंट मैग्नेट्स आर यूजुअली मेड इन होर्सशू मैग्नेट्स और बार मैग्नेट्स. तो जो ये परमानेंट मैग्नेट होंगे वो दो शेप में मिलेंगे, आइदर होर्सशू मैग्नेट और बार मैग्नेट्स. नेचुरली परमानेंट मैग्नेट्स आर मेड ऑफ मैग्नेटाइट. सो दिस इज द मटेरियल फ्रॉम विच द नेचुरली परमानेंट मैग्नेट्स आर मेड अप ऑफ. तो जो ये नेचुरली परमानेंट मैग्नेट्स होते हैं वो किससे बने हुए होते हैं, मैग्नेटाइट के. राइट, सो परमानेंट मैग्नेट्स विल रिटेन देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज एंड ऑल्सो दे विल बिहेव इन अ मैग्नेटिक मैनर विदाउट पुटिंग नियर टू द अनदर मैग्नेट. They are usually found in two shapes. One is horseshoe magnets and another is bar magnets. They are made up of magnetite, right? So this is about permanent magnets. Now let us talk about temporary magnets. So temporary magnets act like permanent magnet. वो परमानेंट मैग्नेट के जैसे ही दे विल एक्ट. बट व्हेन दे आर विद इन द स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड ऑफ परमानेंट मैग्नेट, वो परमानेंट मैग्नेट की तरह ही बिहेव करेंगे जब ये टेम्पररी मैग्नेट किसी परमानेंट मैग्नेट के स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में होंगे. तब इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में नहीं हुए तो दे विल नॉट एक्ट एज अ परमानेंट मैग्नेट. सो दे विल लूज देयर मैग्नेटिज्म व्हेन द मैग्नेटिक फील्ड डिसअपियर्स. मतलब कि जब भी मैग्नेटिक फील्ड है वो नहीं होगा तो दे विल लूज देयर मैग्नेटिज्म. मतलब वो मैग्नेटिक तरह बिहेव नहीं करेंगे. So sometimes it also happens that some weak magnetism remains for a while. कभी कभी ऐसा भी होता है कि थोड़ा बहुत weak magnetism magnetic field disappear होने के बाद भी रहता है. Say for an example, here the bar magnet attracts the iron pins, right? तो यहाँ पर वन बाई वन एक एक करके iron pin को उठाया गया है. तो जब भी आप इस बार मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड को रिमूव करते हो, या तो आप ये बोलते हो कि जब भी इस रो को या तो ये सारी पिन्स को हम लोग इस बार मैग्नेट से अलग कर देते, तो ये थोड़ी देर के लिए एक दूसरे के साथ चिपकी हुई ही
रहेगी। तो आपको तो पता है कि ये जो पिंस होती है दे आर नॉट मैग्नेट, वो एक मैग्नेट नहीं है। बट जब भी हम इस बार मैग्नेट के साथ उसको चिपकाते हैं तो इट विल एक्ट लाइक अ मैग्नेट, और जब भी इस बार मैग्नेट से हम दूर करते हो तो थोड़ी देर के लिए ये बिहेव करेगी एज अ मैग्नेट। सो दिस इज अबाउट द टेम्पररी मैग्नेट्स। तो टेम्पररी मैग्नेट एज अ मैग्नेट कब बिहेव करते हैं? जब हम लोग उसको परमानेंट मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तब, और जब हम लोग उस परमानेंट मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड से इनको दूर करते हैं तो इनका मैग्नेटिज्म चला जाता है, या तो आप ये बोल सकते हो कि वो थोड़ी देर के लिए रहेगा और फिर चला जाएगा। तो उनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज है, इट विल नॉट रिटेन। नाउ लेट्स टॉक अबाउट इलेक्ट्रोमैग्नेट। सो फ्रॉम वर्ड्स यू कैन एज्यूम दैट कि इलेक्ट्रो एंड मैग्नेट, तो इसका कुछ इलेक्ट्रिसिटी से रिलेशन होना चाहिए, राइट? सो इलेक्ट्रोमैग्नेट इज अ वन काइंड ऑफ टेम्पररी मैग्नेट विच रन्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी। मतलब वो किसके ऊपर रन करेगा, किसके ऊपर बिहेव करेगा, या तो आप ये बोल सकते हो कि इट डिपेंड्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी। सो इलेक्ट्रोमैग्नेट इज अ वन काइंड ऑफ टेम्पररी मैग्नेट विच डिपेंड्स और विच रन्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी। सो एन आयरन पीस इज मैग्नेटाइज्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड विच इज प्रोड्यूस्ड बाय इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग इन अ वायर रेप्ड अराउंड इट। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये एक आयरन की रिंग है, राइट? ये जो है दिस इज आयरन रिंग एंड दिस इज कॉपर वायर विच इज रेप्ड अराउंड दैट आयरन रिंग। सो वॉट विल हैपन वेन यू फ्लो एन इलेक्ट्रिक करंट थ्रू दिस कॉपर वायर, तो अराउंड दिस कॉपर वायर मैग्नेटिक फील्ड विल प्रोड्यूस। तो वो मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस हो रहा है, राइट? तो बिकॉज ऑफ दैट मैग्नेटिक फील्ड ये जो आयरन रिंग है इट विल बिहेव लाइक इलेक्ट्रोमैग्नेट, या तो आप ये बोल सकते हो इट विल बिहेव लाइक अ मैग्नेट, राइट? तो ये मैग्नेट किसकी वजह से बना? कि जब इसमें से हमने इलेक्ट्रिक करंट पास किया तब। सो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बिहेव मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, या इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बिहेव लाइक अ मैग्नेट ओनली व्हेन द करंट इज फ्लोइंग थ्रू इट, राइट? तो ये मैग्नेट के जैसे कब बिहेव करेंगे? जब भी इस वायर में से करंट पास होगा तब, और जैसे ही हम लोग करंट को बंद करते तो इट विल लूज देयर मैग्नेटिज्म, उसका जो मैग्नेटिज्म है वो चला जाएगा और वो एज अ नॉर्मल आयरन रिंग बन जाएगी, वो फिर मैग्नेट के जैसे बिहेव नहीं करेंगी। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट है वो मैग्नेट की तरह बिहेव कब करेंगे? जब उसमें से करंट पास होगा तब, और जब भी उस करंट को हम लोग बंद कर देते हैं तो वो मैग्नेट के जैसे बिहेव नहीं करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये एक तरह का टेम्पररी मैग्नेट है, वो परमानेंट मैग्नेट नहीं है। नाउ लेट्स सी द डिफरेंसेस बिटवीन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैग्नेट्स। सो हियर वी हैव स्टडीड अबाउट परमानेंट मैग्नेट, टेम्पररी मैग्नेट्स एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट्स। सो लेट्स सी द डिफरेंसेस बिटवीन दिस मैग्नेट्स। सो फर्स्ट डिफरेंस इज द परमानेंट मैग्नेट्स रिटेन दर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज वैसी की वैसी ही रहती है, जबकि द टेम्पररी मैग्नेट्स विल लूज देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आफ्टर अ वाइल। मतलब थोड़ी देर के बाद, या तो आप जब उस मैग्नेट को मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकालते हो तो आफ्टर दैट दे विल लूज देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। एंड इलेक्ट्रो मैग्नेट्स मैग्नेटिक ओनली वाइल द करंट इज फ्लोइंग इन अ कोयल अराउंड दैम। मतलब कि इलेक्ट्रोमैग्नेट्स है वो उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कब तक है? जब तक उस कोयल में से करंट पास हो रहा है तब तक, और जैसे ही करंट आप बंद करते हो तो इट विल लूज देयर मैग्नेटिज्म, राइट? सेकेंड डिफरेंस इज द परमानेंट मैग्नेट डू नॉट नीड टू बी नियर
अनदर स्ट्रॉन्ग मैग्नेट टू शो मैग्नेटिज्म, अगर इनको मैग्नेटिज्म दिखाना है या तो एज अ मैग्नेट बिहेव करना है, तो ये परमानेंट मैग्नेट को किसी भी दूसरे मैग्नेट के नज़दीक रहने की ज़रूरत नहीं है, वो विदाउट एनी अनदर मैग्नेट दे कैन बिहेव एज अ मैग्नेट। जबकि ये टेम्पररी मैग्नेट है, उनको एज अ मैग्नेट बिहेव करना है तो उनको किसी भी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड में रहना पड़ेगा, और वो तभी मैग्नेट के जैसे बिहेव करेगा। सो दे विल लूज देयर मैग्नेटिज्म व्हेन दे आर रिमूव्ड फ्रॉम मैग्नेटिक फील्ड। जब भी उस मैग्नेटिक फील्ड से आप उसको दूर करते हो तो उसकी मैग्नेटिज्म चली जाएगी, या तो उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज चली जाएगी। सिमिलरली इलेक्ट्रोमैग्नेट की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कब चली जाएगी? व्हेन वी स्विच ऑफ द इलेक्ट्रिक करंट। सो व्हेन वी स्विच ऑफ द इलेक्ट्रिक करंट द इलेक्ट्रोमैग्नेट्स विल लूज देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज। थर्ड डिफरेंस इज द परमानेंट मैग्नेट्स आर फाउंड नेचुरली एज मैग्नेटाइट और लोडस्टोन। तो वो एज अ मैग्नेटाइट मटेरियल में आपको मिलेंगे नेचुरली, जबकि टेम्पररी मैग्नेट्स आर मेड फ्रॉम द मैग्नेटिक मटेरियल सच एज आयरन। तो जो टेम्पररी मैग्नेट्स है वो मैग्नेटिक मटेरियल जैसे कि आयरन में से बनाए जाते हैं। एंड ऑल्सो इलेक्ट्रो मैग्नेट्स आर मेड फ्रॉम मैग्नेटिक मटेरियल। तो ये इलेक्ट्रो मैग्नेट है वो भी मैग्नेटिक मटेरियल में से बनते हैं, टेम्पररी मैग्नेट से दे आर ऑल्सो मेड फ्रॉम मैग्नेटिक मटेरियल, वाइल परमानेंट मैग्नेट्स आर फाउंड नेचुरली एज मैग्नेटाइट और लोडस्टोन। फोर्थ डिफरेंसेस इज इट कैन बी ऑफ एनी शेप एंड हैव मैनी यूजेस। वो कोई भी शेप में होगा और उसके बहुत सारे यूजेस है, उसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस है। वाइल द टेम्पररी मैग्नेट्स आर यूज्ड मोस्टली इन इलेक्ट्रिक मोटर्स एंड टेलीफोन्स। तो इलेक्ट्रिक मोटर्स एंड टेलीफोन्स में कौन सा मैग्नेट यूज होता है? टेम्पररी। देन इलेक्ट्रोमैग्नेट्स आर यूज्ड इन कंप्यूटर्स, स्पीकर्स एंड क्रेन्स टू लिफ्ट हैवी लोड्स। तो जो ये हैवी लोड्स होते हैं, जैसे कि हम लोगों को अगर कोई कार को उठाना है, राइट, तो उस कार को उठाने के लिए वी यूज क्रेन्स। तो उस क्रेन्स में क्या होता है? इलेक्ट्रो मैग्नेट होता है। सो इलेक्ट्रो मैग्नेट्स आर यूज इन कंप्यूटर्स, स्पीकर्स एंड इन क्रेन्स टू लिफ्ट हैवी लोड्स। लास्ट डिफरेंस इज परमानेंट मैग्नेट्स आर स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स, बट जो टेम्पररी मैग्नेट्स होते हैं उसकी जो स्ट्रेंथ होती है इट डिपेंड्स ऑन द मैग्नेटिक फील्ड दे आर इन। मतलब कि वो कौन से या तो कैसे मैग्नेटिक फील्ड में है उस पर उसकी स्ट्रेंथ है वो डिपेंड करती है। मतलब कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होगा तो उसकी स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होगी, और वीक मैग्नेटिक फील्ड होगा तो उसकी स्ट्रेंथ भी वीक होगी। इलेक्ट्रोमैग्नेट्स जो होते हैं उसकी स्ट्रेंथ होती है इट डिपेंड्स ऑन द इलेक्ट्रिक करंट विच इज़ फ्लोइंग थ्रू इट। तो जितना ज़्यादा करंट फ्लो होगा उतनी ही स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी, और जितना कम करंट फ्लो होगा उतनी ही स्ट्रेंथ कम होगी। सो जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है उसकी स्ट्रेंथ कितना करंट फ्लो हो रहा है उस पर डिपेंड करती है, टेम्पररी मैग्नेट है उसकी स्ट्रेंथ कैसा मैग्नेटिक फील्ड है आइदर इट इज़ स्ट्रॉन्ग और वीक उस पर डिपेंड करती है, एंड परमानेंट मैग्नेट्स आर स्ट्रॉन्ग। सो दिज आर द डिफरेंसेस बिटवीन परमानेंट मैग्नेट्स, टेम्पररी मैग्नेट्स एंड इलेक्ट्रो मैग्नेट्स। सो दैट्स इट इन दिस वीडियो। आई होप यू हैव इंजॉयड इट अ लॉट। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।